तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये फ़िल्टर साफ़ हो चुका है। इस तरह से फ़िल्टर को साफ़ करना है। ये देख सकते हैं ये धुल दिए हैं। धुलने के बाद फिर इधर ये हमारा इंडोर है। ये इधर क्लीन दिख रहा है। ये जो वॉइस आता है इसी की वजह से आता है। जब भी ये फ़िल्टर ब्लॉक होगा ये जाली, तब ये नई एसी में ऐसे प्रॉब्लम आता है। 1-2 महीने चलने के बाद काफ़ी ज़्यादा आवाज़ की तरह इसमें फर करके आएगा। तो यही प्रॉब्लम है इसमें, आप लोग देख सकते हैं। ये फ़िल्टर को यहाँ पे फिक्स कर देना अच्छे से।